बस पानी में हलचल थी, हलचल थी, आख से मचली उज़ल थी, सारे लोग अधूरे थे, एक तस्वीर मुकम्मल थी सारे लोग अधूरे थे, एक तस्वीर मुकम्मल थी, बचपन भी क्या बचपन था, बचपन भी क्या बचपन था, दुनिया मा का आचल थी, दुनिया मा का आचल थी, रात बला की सरदी में, याद तुम्हारी कंबल थी, रात बला की सरदी में, याद तुम्हारी कंबल थी, हमारे खाब थे, वो बुन रही थी, अंधेरी रात तारे चुन रही थी, बच्चो, बच्चो फ्लीज, जरा सा सज्जित, हमारे खाब थे, वो बुन रही थी, अंधेरी रात तारे चुन रही थी, मैं आखों से बया गम कर रहा था, वो आँखों ही से बैठी सुन रही थी, मैं आँखों से बया गम कर रहा था, वो आँखों ही से बैठी सुन रही थी, दिल के च्छालों को हथेली पे सजा लाया हूँ, दिल के च्छालों को हथेली पे सजा लाया हूँ, गोड़ से देख मेरी जान मैं क्या लाया हूँ मैं ने एक शहर हमेशा के लिए छोड़ दिया लेकिन उस शहर को आँखों में बसा लाया हूँ एक एक लफ अंधेरे में फरोजा हो जाए एक एक लवज अधेरे में फरोजां हो जाए मैं तेरा जिक्र करूँ और चरागां हो जाए मैं तेरा जिक्र करूँ और चरागां हो जाए और दोस्तों ये शेर मुझे यकीन है कि इतने अच्छे सुनने वाले बैठे हैं ये शेर जायर नहीं होगा मैं तेरा जिक्र करूँ और चरागां हो जाए क्या तेरी इतनी बड़ी दुनिया में अब कोई नहीं क्या तेरी इतनी बड़ी दुनिया में अब कोई नहीं जो मुझे याद करे और परेशां हो जाए जो मुझे याद करे और परेशां हो जाए बहुत बहुत शुक्रिया जुदा पलकों से गौहर हो गए हैं जनाब जनाब आईए वेलकम जुदा पलकों से गौहर हो गए हैं फरिष्टे घर से बेघर हो गए हैं जुदा पलकों से गौहर हो गए हैं फरिष्टे घर से बेघर हो गए हैं यहाँ अब मूरते सच बोलती है मगर इनसान पत्थर हो गए है मगर इनसान पत्थर हो गए है यहाँ अब मूरते सच बोलती है मगर इनसान पत्थर हो गए है कुछ शेर आपको सुनाओं पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए खाब होकर मर गए पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए प्यास में जिन्दा रहे सेराब हो कर मर गए प्यास में जिन्दा रहे सेराब हो कर मर गए पहले आँखों में बसे फिर खाब हो कर मर गए क्या अच्छा सुन रहे हैं ये बच्चे बहुत बहुत शुक्रिया हाँ यगीना आप तो बढ़िया सुनी ही रहे हैं लेकिन हैरत ये है कि ये बच्चे भी बहुत अच्छा सुन रहे हैं पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए उनको उनकी सर्द मेरी ने नहीं जीने दिया उनको उनकी सर्द मेरी ने नहीं जीने दिया और एक हम थे के जो बेताब होकर मर गए पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए खाब होकर मर गए तीरा बखतों को चलो तीरा शवी ने डस लिया ऐसा मिस्रा सुनने वाले भी बैठे तीरा बखतों को चलो तीरा शवी ने डस लिया उनको क्या कहिए के जो महताब होकर मर गए पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए खुद को सस्ता बेच कर वो उम्र भर जिन्दा रहा ये शेर याद रह जाएगा सुने खुद को सस्ता बेच कर वो उम्र भर जिन्दा रहा हम शरीफ नफस थे नायाब होकर मर गए पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए दोस्तों बहुत शुकर गजार हूँ पहले आँखों में बसे फिर खाब होकर मर गए दोस्तों बहुत शुकर गजार हूँ बड़ी मायूसी थी आप हज़रात ने जिस तरह का समा और जिस तरह का शकील भी बड़े मायूस थे हमारे दोस्त कह रहे थे यार कितने से लोग हैं मैंने का यूंकि मैं पिछली बार भी आया था तो मैंने वो मनजर देखा था तो मैंने का यार ये लोग भी माशालला बहुत अच्छा सुनेंगे आप सुनिए गा इम्शाल्ला तो आपने वाकई मैं गजल के कुछ शेर और सुनाता हूँ इसी इरिशाद अताओ जी बाद में बढ़ देंगे देखा जाएगा वो वाला आँख से कोई परदा उठा ही नहीं आँख से कोई परदा उठा ही नहीं जो तमाशा था होना हुआ ही नहीं आँख से कोई परदा उठा ही नहीं सुनिएगा शेर सुनें जो तमाशा था होना हुआ ही नहीं इश्क तो बस वो पहले पहल का ही था अब तो दिल तूटने का मजा ही नहीं अब तो दिल तूटने का मजा ही नहीं अब तो दिल तूटने का मजा ही नहीं दोस्तों मैं और शकील साहब ये बात कर ले थे अब एक बार तावी तालिया बजाते हैं इनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आँख से कोई परदा उठा ही नहीं जो तमाशा था होना हुआ ही नहीं अपनी मर्जी से दुनिया में जिन्दा है लोग अपनी मर्जी से दुनिया में जिन्दा है लोग लग रहा है जमी पर खुदा ही नहीं लग रहा है जमी पर खुदा ही नहीं आख से कोई पर्दा उठा ही नहीं अब ये शेर सुनें बहुत शुक्रिया अरे वाँ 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 बदा आ गया वाँ बहुत शुक्रिया आंख से कोई परदा उठा ही नहीं उम्र भर साथ रहने से क्या फाइदा उम्र भर साथ रहने से क्या फाइदा जिसको पाया था वो तो मिला ही नहीं वाँ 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 जिसको पाया था वो तो मिला ही नही जिसको पाया था वो तो मिला ही नही जिसको पाया था वो तो मिला ही नही आंक से कोई परदा उठा ही नहीं और ये शेयर सुने खुद को हर शेय में खुद आ रहा हूं नजर और कहा हूं ये मुझे को पता ही नहीं और कहा हूं ये मुझे को पता ही नहीं बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तो आरे हाई देखें तुझसे मिलने की जुसुजू भी है मैं आपको एक बात बता दूँ गयार ये मायक इतना अच्छा है अभी दो-चार दिन में जो उशारे पड़े है उन से सबसे ज़्यादा अच्छा मायक है ने ने वाकि भोत अच्छा मायक मैं मुबारक बात दे रहा हूं मायक वाले यहाँ भी है उनके लिए ये मायद बहुत अच्छा चाला है अरे तो सब सुने ही है कुछ ऐसा सुन लो जो ना सुना हो एक सद्रे बहुतरम हमारे हैं उनका इशारा है घजल की तरफ को बलाए दो बड़ी सर्द हैं हवाएं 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 वो धुआ सा उठ रहा है कोई शाख जल रही है वो धुआ सा उठ रहा है कोई शाख जल रही है मुझे एक लाश कहकर नबहाओ पानियों में देखिए क्या करो ना हम क्यामत से गुजरे हैं मुझे एक लाश कहकर नबहाओ पानियों में मुझे एक लाश कहकर नबहाओ पानियों में मेरा हाथ चूके देखो मेरी नब्स चल रही है मेरा हाथ चूके देखो मेरी नब्स चल रही है है हजार जखम दिल में मगर अब्धी हस रहा हूँ है हजार जखम दिल में मगर अब्धी हस रहा हूँ मेरे दोस्तों को मेरी यही बात खल रही है वाँ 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 मेरे दोस्तों को मेरी यही बात खल रही है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया मुझे एक लाश कहकर ना बहाओ पानियों में मुझे एक लाश कहे कर ना बहाओ पानियों में मेरा हाथ छूके देखो मेरी नब्स चल रही है मैंने पेड रोशनी के जरा देर से लगाए मैंने पेड रोशनी के जरा देर से लगाए वो तो फूल फल रहे है मेरी उम्र ढल रही है वाँ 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 वो तो फूल पल रहे है मेरी उम्र ढल रही है वाँ वाँ यह उनकी नजर कर दीजे जिनकी शादी जरा देर से होती है मैंने पेड रोशनी के जरा देर से लगाए मैंने पेड रोशनी के जरा देर से लगाए वो तो फूल फल रहे है मेरी उम्र ढल रही है वाँ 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 तो फूल फल रहे है एक गजल सुनाना चाहता हूँ सुने यह कुछ नया कलाम है वो मैं फिर मैं जो है आपका वो तो एक एक दो दो शेर सुना के चला ही जाऊंगा ऐसा नहीं के भीड में तन्हा खड़ा हूँ में क्या कहने है वाँ बहुत शुक्रिया ऐसा नहीं के भीड में तन्हा खड़ा हूँ में सुनेगा बच्छों ऐसा नहीं के भीड में तन्हा खड़ा हूँ में तकरा के एक शीशे से पथर हुआ हूँ में तकरा के एक शीशे से पथर हुआ हूँ में आँखों के जंगलों में मुझे मत करो तलाश आँखों के जंगलों में मुझे मत करो तलाश دامن پہ آنسوں کی طرح آ گیا हू मैं दامن پہ آنسوں کی तरहा हू गया हू मैं और यह घजल का शियर जाहर है आपने हमेशा घजल की लाज रखिये और हमेशा उसी तरह से सुनी ए घजल जिस तरह से जिस कैफियत में कही गई, सुने दामन पे आँसों की तरहा आगया हूँ मैं यो बेरुखी के साथ नमू फेर के गुजर वाह यो बेरुखी के साथ नमू फेर के गुजर ऐसा ही बे जमाल तेरा आईना हूँ मैं वाह वाह ऐसा ही बे जमाल तेरा आईना हूँ मैं ऐसा नहीं के भीड में तनहा खड़ा हूँ मैं बिटे खामोच बिटे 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 प्लीज प्लीज ऐसा नहीं के भीड में तनहा खड़ा हूँ मैं मेरी बुराईयों पे किसी की नजर नहीं दुनिया समझ रही है बड़ा पारसा हूँ मैं दुनिया समझ रही है बड़ा पारसा हूँ मैं ऐसा नहीं के भीड में तनहा खड़ा हूँ मैं और इस खड़ल का ये आखरी शेर महबत तो सभी करते हैं और महबत में धोका देने वाले भी होते हैं सभी के साथ होता है ऐसा लेकिन कभी कभी ऐसा होता है जो धोका दे के जाता है वो पच्टाता है और वो दोबारा कॉंटेक्ट करने की कोशिश करता है तब ये शेर हो जाता है मुलाज़ा फर्माएं आप लोग सुनें जी लगा के जरा साथ ऐसा सुनें पर बच्चों सुनें ऐसा नहीं के भीड में तन्हा खड़ा हूं मैं शेर मुलाज़ा हो यूँ बार बार मुझे को सदाएं न दीजिये यूँ बार बार मुझे को सदाएं न दीजिये अब वो नहीं रहा हूं कोई दूसरा हूं मैं वाँ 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 अब वो नहीं रहा हूं कोई दूसरा हूं मैं अब वो नहीं रहा हूँ कोई दूसरा हूँ मैं अब दो दो शेर आपकी फरमाईश हो कि सुना तो मैं समझता हूँ जब हम अपने घर आए जब हम अपने घर आए जब हम अपने घर आए आँख में आसू भर आए आँख में आसू भर आए चिडिया रोकर कहती है चिडिया रोकर कहती है क्यों बच्चों के पर आए क्यों बच्चों के पर आए क्यों बच्चों के आपकी तरफ से कुछ दादों तैसीर कम आ रही है मुझे ये कहना ने चाहिए मैंने आज ये तै किया है कि दाद नहीं मांगेंगे और जो शेर जो दाद आएगी वो आपकी दरफ से आएगी आप थोड़ी बेदारी रहे लेकिन आप थोड़ा सा बहुत ऐसा लग रहा है जैसे एक आप पर कोई जुमूस सतारी हो गया है तो थोड़ा सा इस कैफियस से बहार आएं आँख में आसू भर आए अंदर दम घुट जाएगा अंदर दम घुट जाएगा अंदर दम घुट जाएगा उससे कहो बाहर आए उससे कहो बाहर आए उससे कहो बाहर आए तब हम समझे शीशा हैं तब हम समझे शीशा हैं जब हम पर पत्थर आए जब हम पर पत्थर आए बात भी करने तब हम समझे शीशा हैं जब हम पर पथर आए बात भी करनी मुश्किल है बात भी करनी मुश्किल है क्यों इतनी पी कर आए क्या बात है क्या बात है और दो तिन शेयर की और फरमाईश यह आपकी छोड़ी छोड़ी फरमाईश है वह वाला तुस्से मिलने की जुस्तजू भी है अरे देखिए यह शंकर भी आगी फरमाईश है अरे कभी यह पुराना नहीं होता हाँ सही कह रहे है और बशीर बंदर के एक साब बात कहते थे कि अपना जो आपके नुमाईदा शेर हों बेटे डाल डाल ले तक कोई बात नहीं है आज ठीक है ठीक बहुत जा ठीक है बशीर बंदर एक बात बहुत बढ़िया कहते थे बेटे बैठ जाओ वो ये कहते थे कि अपने जो नुमाईदा शेर हों वो पढ़ते रहा करो ताके कोई दूसरा न पढ़ते अपना बना ले तो वो जे उनकी बात याद है आज तक सही बात है मैं ये सुनाओंगा आपको ये इसी लहजे के जो शेर और है उनकी फर्माईश है लाखों सद में धेरों गम भी नहीं है आकें नम पिर भी नहीं है आखें नम फिर भी नहीं है एक मुद्दत से रोए नहीं क्या पत्थर के हो गए हम क्या पत्थर के हो गए हम लाकों सद में धेरों गम फिर भी नहीं है क्या कहने है क्या कहने है यूपलकों पर है आसू यूपलकों पर है आसू जैसे फूलों पर शबनम जैसे फूलों पर शबनम अब आपको एक नया शबना दूँ जो आपने ना सुना हो इसमें जैसे फूलों पर शबनम यूपलों पर शबनम यूपलों पर शबनम खाब में वो आ जाते हैं खाब में वो आ जाते हैं इतना तो करते हैं करम अब जखमों में ताब नही अब जखमों में ताब नही अब क्यों लाए हो मरहम अब क्यों लाए हो मरहम अब सुने साब होकम की तामील में हमारे भहिया का होकम है सुने उससे मिलने की जुस्त जूबी है उससे मिलने की जुस्त जूबी है और वो मेरे रूबरू भी है उससे मिलने की जुस्त जूबी है हमने सोचा था दिल जला डाले हमने सोचा था दिल जला डाले फिर ख्याला आया दिल में तू भी है फिर ख्याला दिल में तू भी है दोस्तों ये मैं समझता हूँ बहुत पहले जहासी में बिलकल शुरू में में मुशायरों में आया था तो ये घजल में पढ़ रहा था और कैफी आजबी साब उस मुशायरी की सदारत फर्मा रहते आयाज जहासी साब का जशन था तो मैंने जब ये शेर पढ़ा जो शेर आपको सुनाओंगा तो उन्होंने बड़ी धाद दी वो बेरे लिए बहुत और बेलचेर पे रहते थे वो और ऐसे हाथ पीड़ते थे कहते बेटा फिर सुना ओ शेर फिर कई बार उन्होंने शेर सुना तो मैं मेरे लिए ये बहुत बड़ा अजास था उस जबाने में मैं ये शेर पेश कर रहा हूं मुलाजा फरमाए उस से मिलने की जुस्त जुबी है और वो मेरे रूबरू भी है हमने सोचा था दिल जला डालें फिर ख्याल आया दिल में तू भी है होसला भी नहीं है जीने का होसला भी नहीं है जीने का और जीने की आरजू भी है और जीने की आरजू भी है उस से मिलने की जुस्त जुबी है ये जमी इसलिए है मुझे को अजीज आखरी शेर उठा लीजेगा शेर को ये जमी इसलिए है मुझे को अजीज इसमें शामिल मेरा लहू भी है इसमें शामिल अजा पलंश दिजी विया इसलिए्ट पशलिए इसलिए है को ग Frage झाल झाल